बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। फैसल हिल्स में कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करने से पहले कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, कौन से मराइल से आपको गुजरना पड़ता है। इस टाइम पे आपको पता है कि फैसल हिल्स के अंदर बड़ी तादाद में लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं और उसके अंदर ये एक बार बार चीज़ लोगों जो पहली दफ़ा कंस्ट्रक्शन करता है वो लोग हमारे से पूछते हैं, जी आपको पता है कि हम खुद भी कंस्ट्रक्शन करके दे रहे हैं आप लोगों को कंस्ट्रक्शन की सर्विसेज, लेकिन उससे पहले पहले घर शुरू करने से पहले फैसल हिल्स के अंदर कौन कौन से स्टेप्स आपने लेने हैं, कौन कौन सी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। वीडियो हम बना रहे हैं मफाद आमा के लिए, जो भी बंदा इधर कंस्ट्रक्शन करना चाहता है उसके लिए ये वीडियो हेल्पफुल है। तो सबसे पहले आपको पता है कि प्लाट आपके नाम पे होना चाहिए, पहला स्टेप ये है, क्योंकि फैसल हिल्स के अंदर ओपन प्लाट भी हैं। सबसे पहले कंस्ट्रक्शन आपने करनी है तो प्लाट का आपके नाम पे होना ज़रूरी है। उसके बाद आपने जो ही प्लाट नाम पे कराना है साथ ही पोजेसन लेटर ले लेना है। ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता, वो पोजेसन लेटर नहीं मिलते, नहीं लेते। बीसीएस सेक्शन में जाएं, बेसमेंट में जाएं, फैसल टाउन हेड ऑफिस के अंदर, उधर पोजेसन लेटर फुरी आपको प्रिंट करके दे देंगे। वो मस्ट होना चाहिए आपके पास, प्लाट भी नाम पे हो, पोजेसन लेटर भी आपके पास होना चाहिए। अच्छा, वो पोजेसन लेटर की बेस पे आपने कराना है सॉइल टेस्ट। ये स्टेप नंबर 1 है। सॉइल टेस्ट से काम स्टार्ट हो जाएगा आपका। और सॉइल टेस्ट तो मैंने लहदा से भी वीडियोस बनाई हुई हैं। तकरीबन 20-25 हज़ार इसके चार्जेस होते हैं। सॉइल टेस्ट की रिपोर्ट जो ही आती है तो उसकी बेस पे घर का मैप बनता है। कोई भी आर्किटेक्ट है वो आपकी मर्ज़ी का मैप आपके उसके मुताबिक बनाएगा। वो किसी से भी आप बनवा सकते हैं, लेकिन उस आर्किटेक्ट को जो सोसाइटी के एसओपीज़ हैं उनको पता होना चाहिए। उसके मुताबिक अगर वो बनाएगा तो वो अप्रूव होगा, उसके मुताबिक वो नहीं बनाएगा, कितना ही अच्छा मैप हो वो अप्रूव नहीं होगा। तो आर्किटेक्ट से हमने मैप बनवा लेना है। मैप बनवाने के बाद बारी आती है उसके अप्रूवल्स की। मैप अप्रूवल दो जगहों से होगी आपकी, एक तो सोसाइटी आपको अप्रूव करके देगी, एक डीसी ऑफिस आपको अप्रूव करके देगा। अच्छा, सोसाइटी जो अप्रूव करके देगी आपको, वो अपने मैप सबमिट करना है, सोसाइटी के एसओपीज़ के मुताबिक बना हुआ होगा तो वो आपको अप्रूव करके देंगे। उसके चार्जेस है जी 8 रुपये पर स्क्वायर फुट, यानी कि आपके जितना भी मरले का घर है, जितनी भी उसकी टोटल कवर्ड एरिया है उसको 8 से मल्टीप्लाई करना है। तो ये सोसाइटी के जो चार्जेस हैं ये निकल आएंगे तकरीबन 5 मरले पे तकरीबन 19,000 के राउंड अबाउट ये बनते हैं। इसी तरह बड़े प्लाटों पे ये ज़्यादा बनते हैं। और उसके बाद दूसरे नंबर पे डीसी ऑफिस की अप्रूवल है, वो मस्ट है, वो आपने करानी है। लेकिन सोसाइटी की एक दफ़ा अप्रूवल हो गई तो आप साइट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। बैक पे जो डीसी ऑफिस की अप्रूवल है वो चलती रहे और वो लोग इधर खुद डीसी ऑफिस जाके नहीं कराते, हम लोग भी नहीं कराते, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा टाइम और एफर्ट्स हैं। और उसी के अंदर हम किसी बंदे को देते हैं तो डीसी ऑफिस की अप्रूवल भी वो हमें करा के दे देते हैं। 5 मरले पे इसका राउंड अबाउट तकरीबन 1,20,000, 1,15,000 से 25 इसके राउंड अबाउट ये डीसी ऑफिस की अप्रूवल आपकी हो जाएगी। ये दोनों अप्रूवल्स आपकी हो जाएंगी, मैप अप्रूव हो जाएगा और उसके बाद आप कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। मैप की सोसाइटी के अप्रूवल के बाद भी कर सकते हैं, डीसी ऑफिस की अप्रूवल मैंने आपको बताया कि बाद में होती रहे। तो उसके बाद एक लेटर जारी हो जाता है जी। उसके बाद आप फैसल हिल्स के अंदर अपनी कंस्ट्रक्शन का आगाज़ कर सकते हैं। तो उससे पहले पहले ये स्टेप्स आपने लाजमी लेने हैं। इसके अंदर जो लोग मिस्टेक करते हैं, पोजेसन लेटर नहीं बनवाते, खास करके जो हमारे ओवरसीज़ क्लाइंट है, प्लाट वो नाम पे कराते हैं, पोजेसन लेटर नहीं बनवाते। तो जब तक पोजेसन नहीं होगा तो वो आप उसको सॉइल टेस्ट नहीं करा सकते, यानी कि कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं हो सकती। उसका भी अगर आपने नहीं बनवाया हुआ तो उसका भी सोल्यूशन है, वो अथॉरिटी लेटर बनाना पड़ता है, लेकिन वो किसी और बैच चली जाएगी। लेकिन मैं आपको ये शार्ट बता रहा हूँ जी, सबके लिए ये हेल्पफुल होगा। फैसल हिल्स के अंदर जब भी आपने कंस्ट्रक्शन करनी है इन स्टेप्स को लाजमी आपने मद्देनज़र रखना है। और उसके बाद अगर आपको इसके बाद के स्टेप्स चाहिए कि घर की कंस्ट्रक्शन में कौन कौन से मैयर लिए जाते हैं, कौन कौन से स्टेप लिए जाते हैं, तो हमारी कोशिश होगी जो हमारी साइट्स इस टाइम पे चल रही हैं मुख्तलिफ ब्लॉक्स के अंदर, उसमें किसी घर की आपको ए टू जी बताएं कि कंस्ट्रक्शन ऐसे स्टार्ट होती है, ये स्टेप होते हैं और आखिर में फिनिशिंग तक इन स्टेप से, इन मराइल से आपको गुजरना पड़ता है। तो वो किसी और वीडियो में बनाएंगे। इस वक्त के आपके लिए ये वीडियो है कि कंस्ट्रक्शन शुरू करने से पहले आपको ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रखनी है। बाकी फैसल हिल से रिलेटेड किसी किस्म की इन्फॉर्मेशन आपको रिक्वायर्ड हो, इस यूट्यूब की प्ले लिस्ट पर बड़ी डिटेल हमने वीडियोज़ बनाई हैं, या स्टिल अगर आपका क्वेश्चन है तो आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।